إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ شعبان کا مہینہ ہمارے درمیان ہے، اس مہینے کے تعلق سے گزشتہ جمعہ میں نے عرض کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں کثرت کے ساتھ نفلی روزے رکھا کرتے تھے، تو اس مہینے میں اگر کوئی خاص عبادت ہے نوافل میں تو وہ روزے ہیں، اور 15 کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام لوگوں کو روزہ رکھنے سے منع فرمایا۔ اس کے علاوہ اس مہینے میں ہمارے معاشرے میں بہت سے ایسے کام ہوتے ہیں جو اسلام کے نام پر ہیں لیکن ان کاموں کا تعلق اسلام اور دین سے نہیں ہے۔ کتاب و سنت میں، آثار صحابہ میں اور اسی طرح سلف صالحین کے دور میں وہ چیزیں نہیں ملتی جو آج ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہیں۔ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم دین کے معاملات میں کتاب و سنت اور صحابہ کرام کے منہج کو اپنے سامنے رکھیں اور دین کے تمام چھوٹے بڑے مسائل کو وہیں سے اخذ کریں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا دور اور ان کا فہم دین وہ ہمارے لیے حجت اور دلیل ہے، اس لیے اسلاف کے منہج کو اور ان کے طریقے کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے اور کتاب و سنت کی وہی تشریح اور تفہیم قابل قبول ہوگی جو سلف صالحین نے کی ہے۔ شعبان کے اس مہینے میں شب برات کے نام سے ایک رات معروف ہے جو اس مہینے کی 15ویں شب ہوتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ کوئی تہوار ہے، یہ جان لیجئے کہ شب برات کوئی تہوار نہیں ہے۔ کتاب و سنت میں اور ان کے بعد کے زمانے میں، خیر القرون میں اس تہوار کا کہیں کوئی ذکر نہیں ملتا ہے، تو شب برات کے نام سے کوئی تہوار اسلام میں نہیں ہے۔ اسلام میں دو ہی تہوار ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، تیسرا کوئی تہوار نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا اس رات کی، جسے شب برات کہا جاتا ہے، اتنی فضیلت
साबित है जितना माना जा रहा है और हमारे माशरे में इसको फैलाया जा रहा है। तो इस सिलसिले में भी ये बात बिल्कुल वाज़े है कि इस रात की वो फजीलत नहीं है जो समझी जा रही है। कुछ लोग ये समझते हैं कि शब कद्र है और बाज़ इलाकों में इसका नाम शब कद्र ही लिया जाता है। शब बरात किसी हदीस में इस रात का नाम नहीं है। जिन हदीसों में इस रात का जिक्र है वहाँ अल्फाज हैं लैलतुम मिन निस्फ शाबान, शाबान की पंद्रहवीं रात। शब बरात शब का लफ्ज़ तो अरबी का है ही नहीं, फारसी का लफ्ज़ है। तो शब बरात के नाम से कोई चीज़ हदीसों में नहीं है, कुरान करीम में नहीं है। रहा शब कद्र, तो ये रात शब कद्र भी नहीं है। शब कद्र रमज़ान के महीने में होती है जिसका कुरान करीम में भी ज़िक्र है और हदीसों में भी ज़िक्र है। रमज़ान के आखिरी अशरे की पाँच ताक रातों में एक रात शब कद्र होती है। एक मुकम्मल सूरत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह कद्र के नाम से नाजिल फरमाई जो आखिरी तीसरे पारे में मौजूद है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। और इस लैलतुल क़द्र का ज़िक्र अल्लाह ताला ने सूरह दुखान की इब्तदाई आयात में भी किया है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम। इन आयात में भी इस रात का ज़िक्र है जो रमज़ान में होती है, ना कि शाबान में, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम कद्र वाली रात और बाबरकत रात में नाज़िल फरमाया है। और ये भी कुरान मजीद ही बयान करता है कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरान, कि यह कुरान करीम वो किताब है जो रमज़ान में नाजिल की गई है। तो मालूम यह हुआ कि वो रात जिस रात में कुरान करीम नाजिल किया गया है वो रात रमज़ान में होती है, न कि शाबान में। तो शाबान के महीने में कोई रात शब कद्र की रात नहीं है। शब कद्र रमज़ान में होती है, इसको अच्छी तरह अपने जहन में रखें। अब इस रात में जो आ रही है शब बरात के नाम से जो मारूफ और मशहूर हो गई है, इसमें कब्रिस्तान जाने का बड़ा एहतमाम किया जाता है, घरों की सफाइयाँ होती हैं, नए कपड़े पहनने का एहतमाम शाम ही से शुरू हो जाता है, बड़ी तैयारियाँ होती हैं। जिसने साल भर तक मस्जिद में आके नहीं झाँका वो भी नहा धोकर कपड़े पहनकर तैयार होकर सड़क पे आ जाता है और एक भीड़ एक गोल के गोल आपको गलियों में सड़कों में मज़ारात के बाहर और कब्रिस्तान के बाहर आपको नज़र आएंगे। कोई बताए इन लोगों को कि अल्लाह के बंदो ये जो कुछ तुम कर रहे हो ये दीन नहीं है, ये इस्लाम नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये उसवा और आपका तरीक़ा नहीं है। खुलफाए राशिदीन ने ऐसा कुछ नहीं किया, इमामा ने दीन से भी ये सब कुछ साबित नहीं है, तुम किसके कहने से ये काम कर रहे हो। उलमा की बड़ी ज़िम्मेदारी है, खुतबा की ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी अपनी मसाजिद में लोगों में बेदारी पैदा करें और उन्हें बिदात और खुराफात से दूर रहने की तलकीन और ताकीद करें और बताएं लोगों को सुन्नत क्या है और बिदात क्या है। कौम बिदात में डूबी हुई है और इस बात को यकीन कर लीजिए, जब कोई कौम बिदात इख्तियार करती है तो उस कौम से सुन्नत उड़ जाती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद और उसकी ताईद उस कौम से उड़ जाती है। अल्लाह उसी कौम की मदद करता है जो अल्लाह के दीन की मदद करते हैं। तो इसलिए बिदआत से बचें, खुराफात से बचें। बहुत से वाइज़ीन
रमदान शाबान के इस महीने में 15वीं शब में कब्रिस्तान जाने की तलकीन भी करते नजर आते हैं, और वो तिर्मिज़ी शरीफ से अम्मा आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा की एक हदीस बयान करते हैं। वो हदीस क्या है? तिर्मिज़ी हदीस की मारूफ किताब है, कुतुब सित्ता में 6 बड़ी किताबों में वो शामिल है और नायाब नहीं है, बाजार में दस्तियाब है, उर्दू और दूसरी ज़बानों में उसके तर्जुमे मौजूद हैं। कोई भी शख्स 739 नंबर पर उस हदीस को देख सकता है। हदीस क्या है वो, मैं पूरी सनद आपके सामने पढ़ता हूँ ताकि लोगों को ये भी इल्म हो कि हदीसें सनद के साथ आती हैं और फिर मुहद्दिसीन उनकी सनदों पर बहस करके फैसला करते हैं कि यह हदीस मानने लायक है या नहीं। हद्दसना अहमद इब्न मनीअ, हद्दसना यजीद इब्न हारून, अखबरना अल-हज्जाज इब्न अरता, अन यहया बिन अबी कसीर, अन उरवा, अन आयशा रदी अल्लाहु अन्हा कालत فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فخرجت فإذا هو بالبقيع فقال أكنت تخافين أن يحيف الله عليك ورسوله قلت يا رسول الله إني ظننت أنك أتيت بعض نسائك فقال إن الله عز وجل ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم كلب وفي الباب عن أبي بكر الصديق قال أبو عيسى حديث عائشة لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث الحجاج وسمعت محمدا يضعف هذا الحديث وقال يحيى بن أبي كثير لم يسمع من عروة والحجاج بن أرطاة لم يسمع من يحيى بن أبي كثير। ये पूरी इबारत तिर्मिज़ी शरीफ में मौजूद है और हदीस का नंबर है 739। अम्मा आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि एक रात मैंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास नहीं हैं। उस दिन उनके यहाँ बारी थी, उन्हीं के घर में क़याम करना था। कहती मैंने देखा एक रात कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में नहीं हैं। फ़रजतु फ़ैदा हुआ बिल बक़ीअ, मैं बाहर निकली तो मैंने देखा कि आप बकी में हैं। जो लोग मदीना मुनव्वरा गए हैं वो आसानी से समझेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर और बकी के दरमियान कोई बहुत ज़्यादा फासला नहीं है। जहाँ आपका घर होता था, जहाँ आज आपकी कब्र मुबारक है, वही अम्मा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा का हुजरा है। उसी हुजरे में, उसी कमरे में आपकी तदफीन हुई है और आपके दोनों अजीम साथी उसी मकाम पर आपके साथ मदफून हैं और सामने ही बकी का कब्रिस्तान है। कहती मैं घर से निकली तो मैंने देखा कि आप बकी में हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अकुंती तखाफीन अन यहीफ अल्लाहु अलैकी व रसूलुह, आयशा क्या तुम इस बात से तुम्हें खौफ आया कि अल्लाह और उसके रसूल तुम पर जुल्म करेंगे? फरमाती हैं कुल्तु या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल, इन्नी ज़नंतु अन्नका अतैत बादा निसाइक, मैंने समझा कि आप अपनी किसी और बीवी के यहाँ चले गए। फ़क़ाला इन्नल्लाह अज़्ज़ा वजल यंज़िलु लैलतन निस्फ मिन शाबान, मैंने बताया था इस हदीस में भी शबे बरात नहीं है, लैलतुल बरात का अल्फाज नहीं है, लैलतुम मिन निस्फ शाबान के अल्फाज हैं, शाबान की 15वीं रात। आपने फरमाया कि आयशा शाबान की 15वीं रात में
अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नुजूल फरमाता है। अल्लाह ताला अपनी ज़ात से कहाँ है? अर्श पर है। तो अल्लाह ताला शाबान की 15वीं शब में आसमान दुनिया पर नुजूल फरमाता है और बनू कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर लोगों की मगफरत कर देता है। ये हदीस है तिर्मिदी शरीफ में, जिससे लोगों ने कब्रिस्तान जाना निकाल लिया है। अब इस हदीस की हैसियत क्या है? ये हदीस काबिल अमल है, दलील के लायक है या नहीं? इमाम तिर्मिदी रहमतुल्लाह अलैह इसको बयान करने के बाद लिखते हैं, वफिल बाब यान अबी बकर सिद्दीक, इस बाब में एक हदीस हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु से भी आई है। काला अबू ईसा, कहा अबू ईसा ने, अबू ईसा इमाम तिर्मिदी की कुन्नियत है। हदीस आयशा, ला नारिफुहु इल्ला मिन हादल वजह मिन हदीस हज्जाज, मैं इस हदीस को हज्जाज ही के वास्ते से और उन्हीं की सनद से जानता हूँ, इसके अलावा मैं इस हदीस के बारे में कुछ नहीं जानता। आगे फरमाते हैं, वसमियतु मुहम्मदन, और मैंने अपने उस्ताद मोहतरम इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहिमहुल्लाह से इस बात को सुना है कि वो इस हदीस को फरमाते थे कि ये हदीस ज़ईफ़ है। युदाइफ़ु हादल हदीस, ये हदीस ज़ईफ़ है। वकाला, और फरमाते हैं, यहया बिन अबी कसीर लम यस्मा मिन उरवा, यहया बिन अबी कसीर ने उरवा से नहीं सुना। इस हदीस की सनद जो मैंने बयान की है उसमें ये रावी आए हैं। तो बयान करते हैं इमाम तिर्मिज़ी कि यहया बिन अबी कसीर ने उरवा से नहीं सुना, और वल हज्जाज इब्न अरता लम यस्मा मिन यहया बिन अबी कसीर, और हज्जाज ने यहया बिन अबी कसीर से नहीं सुना। यानी दो रावी ऐसे हैं कि जिन्होंने आपस में एक दूसरे से सुना ही नहीं, उनकी मुलाकात ही साबित नहीं है। यानी दो इनकता इस हदीस में हैं। इतनी कमज़ोर रिवायत है ये, इतनी ज़ईफ़ रिवायत है ये कि ये किसी हाल में काबिल अमल नहीं है। अच्छा, अगर इसको सही मान लें थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए, ये सही नहीं है, नहायत ज़ईफ़ रिवायत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर से बकी जाते हुए अपने सहाबा में इस अमल का ऐलान क्यों नहीं फरमाया कि मैं आज रात को बकी जा रहा हूं, लोगों तुम भी बकी चलो, आज रात कब्रिस्तान जाने की रात है। ऐसा कोई ऐलान तो कहीं भी नहीं है। और किसी एक सहाबी से 15वीं शब में, शाबान की 15वीं रात में, ये जिसे उर्फ आम में शब बरात कहते हैं, किसी एक सहाबी से कब्रिस्तान जाना किसी ज़ईफ़ सनद से भी साबित नहीं। अगर कोई साहब दिखा दें हमें, तो अगले ही जुमे को इंशाल्लाह इसी मिंबर से ऐलान करेंगे कि हाँ, फलां सहाबी गए थे शाबान की 15वीं रात को। तो अगर ये सही भी हो, तब भी ये अमल उम्मत के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जारी नहीं फरमाया। अम्मा आयशा घर में है, सारा मदीना सो रहा है, या सहाबा अपने घरों में रात को उठते थे, तहज्जुद पढ़ते थे, लोग तहज्जुद में मशगूल होंगे, किसी को नहीं मालूम कि आज की रात क्या हो रहा है और इस रात की कोई अहमियत और फजीलत भी है। सहाबा जानते ही नहीं इस रात के बारे में, ताबईन नहीं जानते, अइम्मा दीन नहीं जानते। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से कोई आदमी साबित करे कि उन्होंने शाबान की 15वीं शब में कौन सा अमल किया, कब्रिस्तान गए वो, रात की फजीलत उन्होंने कहीं बयान की हो, या इस पूरी रात उन्होंने कहीं वादो तकरीर फरमाई हो, या कहीं नवाफिल बयान किए हो, या सलात तस्बीह की नमाज बा जमात अदा की हो। आज ये भी होता है, इश्तिहार निकलते हैं बा जमात सलात तस्बीह पढ़ी जाएगी, हालांकि उलमा इसको मना करते हैं, लेकिन पता नहीं लोग कहाँ से किसके कहने की बुनियाद पर ये कर रहे हैं।
तो नफली नमाज सलात तस्बीह इस रात में उसकी जमात हो रही है। ये सब कुछ सहाबा नहीं जानते थे। और ये याद रखिए, दीनी उमूर में सहाबा जिस बात को नहीं जानते वो दीन नहीं है। कुछ भी उसका नाम रख लीजिए, कुछ भी वो हो सकता है, लेकिन वो दीन नहीं है। तो इसलिए मेरे भाइयों, कब्रिस्तान जाना इस रात में न सुन्नत है, न मुस्तहब है, न वाजिब है, न फर्ज है, बल्कि एक नया काम है। आप कब्रिस्तान कभी भी जाएं, जहां आपके आबा अजदाद दफन हैं, उनकी के लिए दुआ करने के लिए और खुद नसीहत हासिल करने के लिए कि हमको भी यहीं आना है, कभी भी किसी भी दिन किसी भी रात आप कब्रिस्तान जाएं, उसके लिए सारे शहर को इकट्ठा होकर जाने की ज़रूरत नहीं है। इनफरादी तौर पर कोई भी आदमी कभी भी कब्रिस्तान जाए जहां उनके वालिदैन और उनके बड़े मदफून हैं, उनके लिए दुआ मगफरत करें। अब जनाब, शाबान की 15वीं रात में कब्रिस्तान की इंतज़ामिया कमेटियां बाकायदा रोशनी का, पानी का, चाय का, शरबत का, जैसा मौसम होता है ये सारे इंतजाम होते, या तो कब्रिस्तान के फंड से होते हैं या अवामी चंदे से होते हैं। याद रखिए, ऐसे कामों के लिए चंदा बिल्कुल मत दीजिए। बिदात और खुराफात के फरोग के लिए चंदा मत दीजिए। हाँ, कहीं सुन्नत की इशाअत का मसला है, माँ दिल खोल कर आप खर्च करें सुन्नत को फैलाने के लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवाए हसना को फैलाने के लिए। और मेरे भाइयों, हमारे नौजवान रात में, जो ये रात आ रही है, बाइकों पर, स्कूटियों पर बैठकर जिस तरह से सड़कों पर गश्त लगाते हैं, ये कौन सा दीन है, कौन सा इस्लाम है? ट्रैफिक के उसूल तो होते हैं, पुलिस पकड़ती है, इस्लाम और मुसलमान बदनाम होते हैं। अल्लाह के बंदो, क्या कर रहे हो? डरो अल्लाह से, अपने आप पर भी रहम करो और अल्लाह ताला के दीन को बदनाम मत करो। आज इस्लाम जितना मुसलमानों के जरिए बदनाम हो रहा है, दूसरों का कोई मसला नहीं है। दूसरे तो दूसरे हैं, उन्हें जब मुखालिफत करनी है तो वो करते हैं, लेकिन ये दीन आज हमारे अमल और किरदार से बदनाम हो रहा है। आज हमारी वजह से इस दीन पर धब्बा लग रहा है। तो अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो, अल्लाह का तक्वा इख्तियार करो और दीन को वहीं से अखज करो जो दीन के बुनियादी मसादिर हैं। दीन जहाँ से आया है, अल्लाह की किताब से और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से, सहाबा इकराम के तआमुल से, दीन वहीं से हासिल करो। इसलिए बिदआत से बचो, खुराफात से बचो, और ऐसा कोई काम ना करो जिसके ज़रिए गुनाह मिले। अब साहब, फातिहा हो रही हैं, ये अकीदा भी रखा जाता है कि रूहें आती हैं। शाबान की 15वीं रात में, शबे बरात में, हमारे सारे जो गुजर गए हैं बड़े, उनकी रूहें आती हैं, और उनकी रूहों की को फातिहा के लिए, उनकी नजरों नियाज के लिए खाने बनाए जाते हैं, खुसूसन हलवा बनाया जाता है। हलवा हलाल चीज़ है, हम हलवे के मुखालिफ नहीं हैं, हम भी खाते हैं हलवा तो, लेकिन हलवे को इबादत समझ लेना और किसी दिन या रात के लिए मखसूस कर लेना, ये सही नहीं है। हलवे में जितनी अशिया पड़ती हैं सारी हलाल होती हैं, लेकिन अगर ये हलाल चीज़ों से बना हुआ हलवा गैरुल्लाह के नाम पर बनाया जाएगा और गैरुल्लाह की नज़रों नियाज के लिए बनाया जाएगा तो ये हराम हो जाएगा, ये हराम हो जाएगा। अल्लाह ताला ने हराम किया है कि जो चीज़ गैरुल्लाह के लिए बनाई जाए। तो आप बिरयानी बनाएं, कौरमे बनाएं, अगर वो गैरुल्लाह के लिए बनाया है तो भी हराम हो जाएगा। तो हलाल चीज़ें हराम मत कीजिए, और हलाल चीज़ों को कभी भी आप खाइए, किसी दिन के साथ, किसी रात के साथ उसे मखसूस नहीं करना। जितने हलाल खाने हैं
उन्हें आप कभी भी खाएं। और अगर आपको कुछ करना है तो अल्लाह के लिए कीजिए, अल्लाह ताला की रजा के लिए कीजिए। गरीबों के घर पहुंचाइए, ज़रूरतमंदों के घर खाना पहुंचाइए, मिस्कीनों का ख्याल रखिए, यतीमों की देखभाल कीजिए। ये है काम करने के, तो सुन्नत पर अमल करें और बिदात से बचें, इज्तनाब करें। कोई भी बिदात जहन्नम में ले जाने का दरिया बन जाएगी। कुल्लु बिदातिन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार, हर बिदात गुमराही है और तमाम गुमराहियां जहन्नम में ले जाने वाली है। बाद जालिमों ने बिदत को भी तकसीम कर दिया, बिदात हसना और बिदात सैया, अच्छी बिदात और बुरी बिदात। अब वो जिसे चाहें अच्छी बिदत करार दे दें, जो काम उन्हें करना हो उसे बिदात हसना कह के और उसको शुरू कर देते हैं। हाँ जी है तो बिदात, लेकिन ये बिदत हसना क्यों, हमें अच्छी लग रही है। तो दीन मेरे और आपके अच्छे लगने का नाम नहीं है, दीन तो अल्लाह और उसके रसूल का दीन है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लु बिदअतिन दलाला, हर बिदअत गुमराही है। यहां तकसीम नहीं फरमाई आपने, हर बिदअत गुमराही है और तमाम गुमराहियां जहन्नम में ले जाने वाली है। इसलिए मेरे भाइयों, बिदअत और खुराफात से बचें, अपने पैसे को बर्बाद होने से बचाएं और उस पैसे का सही इस्तेमाल करें और सुन्नत के मुताबिक इबादात को अंजाम दें। अल्लाह ताला हम सबको दीन की सही समझ अता फरमाए, बिदात व खुराफात से हमारी हिफाजत फरमाए और हमें दीन की सही समझ अता फरमाए और दीन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु काना गफ्फारा।